नमस्कार दोस्तों, मैं कुछ भी नहीं चैनल से आज आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ स्पेशल। देखिए, आज मैं आपको दिखाता हूँ एक गोदरेज का फ्रिज जो 251 लीटर का है। उसे परचेज़ करते हुए आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे इसका प्राइस है 21,700। मॉडल होता है आपका गोदरेज 251 CT। इस रेफ्रिजरेटर की कुछ खासियत होती हैं, 3 स्टार रेटिंग में आता है। इसके अंदर अब 225 यूनिट जो कंपनियाँ लिख के देती है, 225 यूनिट पर ईयर ये कंज्यूम करेगा। उसके अलावा दोस्तों इसके आगे कुछ फीचर्स होते हैं, जैसे कि इसका आपको मैं बता दूं मॉडल और ईयर, ये मैन्युफैक्चरिंग ईयर दिया होता है 2018 होता है ये। और इसका मॉडल नंबर होगा RDESX 266TAF 3.2। 3.2 का मतलब 3 स्टार होता है ये। डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर होता है 251 लीटर में। इसकी जो स्टोरेज वॉल्यूम होता है वो 242 लीटर होता है। स्टोरेज वॉल्यूम होता है जिसमें आप जो भी अंदर सामान रखते हैं वो कैपेसिटी जो होती है। अब अंदर से मैं आपको इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। ये देखिए, पूरा ट्रांसपेरेंट होगा, टफन ग्लास में होगा। इसका फ्रीज़र भी पूरा ट्रांसपेरेंट दिया हुआ है, बड़ी अच्छी क्वालिटी का है। क्वालिटी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्पेस है अंदर। इसके साथ साथ इसमें आपका 2 ये ट्रे दी हुई हैं, आइस क्यूब ट्रे। काफ़ी छोटी हैं वैसे, लेकिन क्वालिटी वाइज अच्छी हैं। 2 ट्रे आपको फ्री मिल जाती हैं इसके साथ। इसके अलावा अब हम फ्रीजर से नीचे की तरफ आते हैं, तो आप अगर स्पेस देखेंगे तो 3 शेल्फ दी हुई हैं। 3 टफन ग्लास शेल्फ है ये, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। इसकी क्वालिटी देखेंगे, बहुत अच्छी क्वालिटी है। इसके अलावा साइड में ये सारी शेल्फ आपकी दी हुई हैं। ये एग्स रखने के लिए दिया हुआ है, आप इसमें 7 अंडे एक साथ रख सकते हैं। इसके अलावा शेल्फ स्पेस काफ़ी अच्छा है। शेल्फ की आप क्वालिटी देखेंगे, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी दी हुई है। आप आसानी से इन्हें निकाल के साफ़ कर सकते हैं, निकल जाती हैं। बहुत सिंपल और इजी प्रोसेस है, आप आसानी से यहाँ से निकाल सकते हैं। इस तरीके से देखिए दोस्तों, ये आसानी से निकल जाएगी आपकी। इसे मैं लगा देता हूँ एक बार। इसके अलावा आप नीचे देखेंगे तो एक 2 लीटर की बोतल रखने के लिए एक अच्छा स्पेस दिया हुआ है। यहाँ पर 2 लीटर की आपकी बोतलें आ जाएंगी। उसके बाद नीचे 1-1 लीटर की बोतल भी रख सकते हैं आप। उसके अलावा 2 लीटर की बोतल का भी स्पेस दिया हुआ है अच्छा। आपका वेजिटेबल बास्केट है, ये भी पूरी ट्रांसपेरेंट दी हुई है, आपको आसानी से पता चल जाएगा। थैंक यू।